पटना बदनुमा पटना बन जाएगी और फिर पटना के सड़कों पर हर ओर कूड़ा और कचरा फैला मिलेगा, क्योंकि अचानक पटना नगर निगम के कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। उनकी मांग है कि उन्हें अस्थायी नौकरी दी जाए, निजीकरण और आउटसोर्सिंग की प्रक्रिया बंद की जाए और समान काम के लिए समान वेतन दिया जाए। इसके अलावा वे वेतन वृद्धि, कैशलेस चिकित्सा सुविधा और अन्य लाभों की भी मांग कर रहे हैं। हड़ताल के कारण पटना शहर की सफाई व्यवस्था पूरी तरह से ठप हो जाएगी, जिससे डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों के फैलने की उम्मीद है। इधर कर्मचारी मुख्यमंत्री से मिलने की मांग कर रहे ताकि उनकी मांगों पर चर्चा हो सके। आज 11 सूत्री मांग को लेकर के कर्मचारी हड़ताल में है और अभी माननीय मुख्यमंत्री कर्मचारी जा रहा है। स्थायीकरण आउटसोर्स समाप्त करो और सम्मान काम का सम्मान वेतन लागू करो, रिटायर्ड कर्मचारियों के बकाया भुगतान करो, MSP लाभ का भुगतान करो। 11 सूत्री मांग को लेकर के जो सो माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ जा रहे हैं और हमने आग्रह किए हैं कि सफाई मजदूर आपसे मिलना चाहते हैं, इसलिए सफाई मजदूरों से आप बात कीजिए। इसीलिए हम लोग जा रहे हैं और आज पूरा सफाई व्यवस्था बंद है 75 वार्ड में, लेकिन महापौर और नगर आयुक्त को चिंता नहीं है। वो चाहता है कि पूरा पटना नर्क में डूब जाए और 25,000 जनता नर्क झेले। ये साजिश है नगर आयुक्त और महापौर का। ये बात कहाँ के न्याय है? 15,000 के जगह जो हमारे सफाई कर्मचारी है, जो नाला साफ करते हैं, शहर की गंदगी साफ करते हैं, 15,000 के जगह 6,000 7,000 इनको मिलता है। सरकार से यही है कि डायरेक्ट हमारे कर्मचारियों पे अकाउंट में पैसा आनी चाहिए, बीच में कोई दलाल उस पैसे को खा ना पाए। यही हमारी मांग है सरकार से।